हेलो गाइस। सो जैसे हमने देखा हार्ट ऑस्कल्टेशन में देयर इज एन न्यूमोनिक दैट इज एप टू मैन। वैसे ही लंग ऑस्कल्टेशन में क्या करना चाहिए? एंटीरियर में यू शुड फोकस ऑन अपर चेस्ट और मिड एक्सिलरी रीजन में एंड पोस्टीरियर बेसल रीजन में भी ऑस्कल्टेशन होता है। पोस्टीरियर में हमको कुछ ब्रेथ साउंड्स एलिवेटेड मिल सकते हैं ओवर द लंग लोब्स। लैटरल में देयर इज एन असेसमेंट ऑफ अ लैटरल लोब। व्हाट यू शुड डू, लिसन थ्रू फुल साइकिल इंस्पिरेशन एंड एक्सपिरेशन। स्टेप लैडर पैटर्न भी है एंड एबनॉर्मल साउंड्स इसमें आता है डिमिनिश साउंड्स और एडवांटेशियस साउंड्स। नाउ देयर आर थ्री टाइप्स, दैट इज ब्रोंकियल। Bronchial sound is a loud, high-pitched sound which is around a trachea. Bronchovesicular, it is a medium-pitched sound and it is in a first and second intercostal space. And vesicular sound is in a low, soft pitch, entire lung field में मिल जाता है. And there are 5 abnormal lung sounds, that is crackles, wheezing, bronchi, then stridors and pleural rub. So मैंने एक लिस्ट बताई है जिसमें कौन सी बीमारियां, कौन से डिसीजेस मिलते हैं ये साउंड्स में. थैंक यू.